हेलो दोस्तों। हम गंगेरिया के लिए ब्रिज पार कर चुके हैं और अभी यहाँ पे आ गई खड़ी चढ़ाई। बहुत जोर आ रहा है, चढ़ने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए हम थोड़ी देर यहाँ पे रुक के यहाँ का नज़ारा देख रहे हैं। बहुत खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का, सब कुछ बहुत खूबसूरत है। हमने दोबारा फिर से आगे चलना शुरू कर दिया। ये देखिए मधुमक्खियों के छत्ते कितने बड़े बड़े हैं। और एक चीज़ देखिए, मधुमक्खियाँ का डांस देखिए, मधुमक्खियाँ कैसे डांस कर रही हैं। ये पहली बार देखा हमने, पता नहीं ये क्या है नहीं है, पर ये सच में बहुत खूबसूरत है। आपको इसे एक बार देखना चाहिए, ये बहुत खूबसूरत है।